पेपर, टेबल। इनमें आप यूज करेंगे एक ही लॉन्ग फॉर्म साउंड। जब ऐसे वर्ड्स होते हैं जो कि हम जब बोल रहे होते हैं वो दो हिस्सों में या दो से ज्यादा हिस्सों में टूटते हैं, उसको बोलते हैं सिलेबल। जैसे कि कैप, एक बार में हमने बोला तो उसमें एक सिलेबल। कैप, बैग, हैट, इन सब वर्ड्स में एक सिलेबल है। लेकिन जब आप ऐसे वर्ड्स बोलते हो जैसे कि एबल, पेपर, टेबल, इसमें हम वर्ड को बोलते टाइम अपनी जबान को दो बार ब्रेक दे रहे हैं। पेपर, टेबल, एबल, एप्रल, एप्रन। तो अगर आप इंग्लिश में ऐसे वर्ड्स देखते हैं जिनमें दो सिलेबल्स हैं और पहला सिलेबल जो है उसमें ही एक ही आवाज आ गई है, तब हम एक ही आवाज को खींच देते हैं। टेबल में टे बिल है ना, तो बिल अलग दूसरा सिलेबल है, पहला सिलेबल तो टे है ना, तो टे में एक ही आवाज को खींच देंगे, टेबल। रूल समझ आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी कंफ्यूजन हो तो मुझसे डेफिनेटली पूछें।